الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال النبي صلى الله عليه وسلم نظرت إلى وجه علي عبادا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين أما بعد ممبر رسول پر بیٹھے ہوئے معزز شعراء کرام علماء کرام ائمہ مساجد اور تمام غلامان قادری غوث اعظم کے غلامان آئیے ہم اور آپ سب سے پہلے ایک بار باوز بلند درود پاک پڑھ لیں اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و نبینا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلى آله وأصحابه بارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم معزز سامعین کرام سرکار غوث پاک کے لنگر کے موقع سے ہم اور آپ ایک جگہ اکٹھا ہوئے ہیں بارگاہ خداوندی میں یہی دعا اللہ تبارک و تعالی ہمارا اور آپ کا یہاں آنا قبول فرمائے آمین ثم آمین اور سرکار غوث اعظم کی سچی و پکی محبت عطا فرمائے ساتھ ہی ساتھ خاندان غوث اعظم سے بھی محبت کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے جو لنگر کے انعقاد کیا وہ بچہ کہاں چلا گیا بلایا سننے کے لیے وہ اپنے ادھر باجا بجا رہا ہے مشتاق گوہر صاحب یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ آپ کے بھدرک میں میں آ گیا ہاں سامنے بیٹھو بڑا مسئلہ ہو گیا ہے ابھی 19 تاریخ کو میرا ایک پروگرام تھا شیخ شاہی محلے میں تو ایک صاحب سڑک پر چلا چلا کے بول رہے تھے کہ ان کو کیوں بلا رہے ہیں وہ آئیں گے تو دنگا کرا دیں گے جھگڑا کرا دیں گے فساد کرا دیں گے بیچارہ کمیونٹی کا بچہ لوگ ڈر گیا اور اس نے پورا پروگرام ہی کینسل کر دیا تو راجہ کو میں نے اس لیے سامنے بلایا ہے کہ بھدرک میں ایسا ہی شیر ہونا چاہیے جو کسی کے ڈراوے سے نہ ڈرے اور نہ کسی کے دھمکاوے سے دھمکے اگر کوئی اس بیچارے کو مار بھی دے گا تو یہ مار کھا لے گا اس لیے کہ غوث اعظم کے خاندان والوں کی خدمت کرنے کے لیے مار کھایا ہے اللہ اکبر یا رسول اللہ زندہ باد اللہ اکبر سرکار ملت جب سے وصال کیے ہیں اس وقت سے ہماری زبانیں بند ہیں بولنا تو بہت کچھ جانتا ہوں اور اتنا بولوں گا کہ بھدرک میں ہنگامہ برپا ہو جائے گا لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ بھدرک کے لوگ آرام و سکون کے ساتھ رہیں اگر لوگ مجھے گالیاں دے رہے ہیں تو دینے دو لوگ مجھے برا کہہ رہے ہیں تو کہتے رہے ہم اس کو برداشت کر لیں گے صبر کر لیں گے چونکہ ہم کتابوں میں پڑھا ہے تاریخوں میں پڑھا ہے کہ میرے نبی کو لوگ گالیاں دیتے تھے میرے رسول کو لوگ پتھر مارتے تھے میرے رسول کی گردنوں میں رسیاں باندھ کر سڑکوں پر گھسیٹا گیا کم سے کم عابد قادری تو اس سے تو بچا ہوا ہے صرف لوگ چوک چوراہے پہ گالیاں ہی دے رہے ہیں پتھر تو کسی بھدرک والوں نے نہیں مارا گردن میں رسیاں ڈال کر کوئی بھدرک والے تو نہیں گھسی اٹھتے ہیں اب بھدرک والے تو بہت پیار کرنا جانتے ہیں لیکن بھدرک میں کچھ لوگ ہیں جو کسی کا تلوہ چاٹ کر کسی کو بھی گالی دے سکتے ہیں تو جو غوث اعظم اور خاندان غوث اعظم کا سچا اور پکا ماننے والا ہے وہ کسی کے دھمکی میں نہیں آتا نہ کسی کے ڈرائے میں آتا ہم لوگ جب گاڑی سے چلتے ہیں نا جب گاڑی سے چلتے ہیں دیکھتے ہیں
सामने से गाड़ी आती है तो कुत्ता एकदम निशाना बना के खड़ा रहता है, गाड़ी करीब आती है तो कुछ दूर तक खदेड़ता है, अगर आप रुक जाइएगा तो कुत्ता काटेगा नहीं। सबके साथ ये वाक्य होता है, कुत्ता काटता नहीं है सिर्फ डराता है। तो भद्रक में चंद लोग ऐसे पैदा हो गए हैं जिनके अंदर ताकत नहीं है कि जमालुद्दीन आबिद कादरी साहब एक सवाल कर ले। मैं आज इस बच्चे के प्रोग्राम में सिर्फ इसीलिए आया हूँ ये बताने के लिए कि भद्रक के लोगों, अगर तुम्हारे अंदर हिम्मत है, भद्रक से मुराद सारे लोग नहीं वो चंद लोग, तुम्हारे अंदर हिम्मत है, ताकत है, तो मैं अभी 3 दिन भद्रक में रहूंगा, 24, 25, 26 किसी भी वक्त आके मुझसे कोई भी सवाल कर सकते हो। सरकार की शान में मैं कभी कभी खिलाफ बोला है, अन्य सरकार मिल्लत के खिलाफ कभी हम खिलाफ बोल सकते हैं, इसलिए कि सरकार मिल्लत के जिस्म में जो खून है वही खून मेरे जिस्म में भी है। आप खून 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 के खिलाफ नहीं बोल सकता है, खानदान खानदान के खिलाफ नहीं बोल सकता है, एक घर का आदमी एक खानदान का आदमी किसी के खिलाफ बोल नहीं सकता, लेकिन चंद लोग गलियों पर सड़कों पर ये गुमराह करने चलते हैं कि आबिद कादरी सरकार के खिलाफ बोलते हैं। क्या नहीं बोला है? जब छोटे सरकार का इंतकाल हुआ तो लोगों ने कहा कि हम मुर्गा खा रहे थे, वो खिलाने वाला कहा मुर्गा खिलाने वाला है, आके मेरे सामने आज मुलाकात करे और कहे कि उधर छोटे सरकार इंतकाल किए थे, हम आपको मुर्गा खिला रहे थे। हवा बनाना तो बहुत आसान है, लोगों को गुमराह कर देना, लोगों के खिलाफ अफवाह फैला देना बहुत आसान है, लेकिन साबित करना बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। मैं तो बारहा रहा भद्रक की सरजमीन पर और मैं तो ये चाह रहा हूं कि सरकार मिल्लत का जो मिशन था लोगों को जोड़ना, सरकार मिल्लत का ये मिशन था कि आपस में मोहब्बत बांटना, आपस में अगर कुछ छोटी बड़ी बात के लिए भी अगर नफरत हो गई है तो सरकार उसे मिलाकर उस नफरतों को दूर कर दिया करते थे। ये सरकार मिल्लत के खानदान का शेबा है, चूंकि सरकार मिल्लत नबी पाक की औलाद है, गौसे पाक की औलाद है, सैयदना पाक की औलाद है, और मैं भी रसूल पाक की औलाद हूँ, गौसे पाक की औलाद हूँ, सैयदना पाक की औलाद हूँ। क्या हो गया लोगों को बात समझ में नहीं आती? अभी तो कोरोना फैला था, जो घर घर जाके कहा जा रहा था कि किसी से मुसाफा मत करो, किसी से गले मत मिलो, किसी के साथ सट के मत बैठो। अब अभी 2021 में एक मामला ये उठा कि लोग घर घर जाकर करें किसी आलिम से फातिहा 11वीं शरीफ का मत कराओ, किसी आलिम से 11वीं शरीफ का फातिहा ना कराओ। कहां वो लोग जा रहे हैं, किसके खिलाफ आप आवाज उठा रहे हैं? आलिमों की तौहीन कुफ्र है, आलिमों की तौहीन कुफ्र है। आप दुनिया के कानून को सामने रखो, दुनिया के कानून को सामने रखो। दुनिया में एक हुक्म होता है मुखिक, जिसको मुंह से हुक्म दिया जाता है, ये टीचर हैं, इनका हेड ऑफ डिपार्टमेंट अगर इनको मुंह से कुछ कह देगा और ये अमल कर लेंगे तो इनको फंसा भी सकता है, इसलिए कि वो मुंह से बोला है इनकार कर जाएगा। और एक होता है लिखित, लिख के दिया ये काम करो तो ये कर देंगे, नहीं फंसेंगे, लिख के देने वाला फंसेगा। तो दुनिया के कानून में मुंह से बोलने वाला गलत भी हो जाता है, फंसा भी देता है, फंस भी जाता है, लेकिन शरीयत के कानून में मुंह से बोलने वाले पर भी फतवा लागू हो जाता है और लिख कर देने वाले पर भी फतवा लागू हो जाता है। अगर कोई शख्स भद्रक के अंदर घर घर घूमकर अगर आप लोगों से ये कहा है कि किसी आलिम से 11वीं का फातिहा न कराओ तो ये आलिम की तौहीन है। आप किसी भी मुफ्ती के पास फतवा लेकर आओ, उस आलिम बोलने वाला जिस घर पर गया है उसके खिलाफ शरीयत का फतवा लागू हो जाएगा। सरकार का काम था मिलाना कि भद्रक के लोग सुकून इत्मीनान से रहे। सरकार ने आलिमों को कभी छेड़ा नहीं, सरकार ने कभी आलिमों को छेड़ा नहीं, सरकार ने कभी आलिमों की तौहीन नहीं की, सरकार ने कभी हाफिजों की तौहीन नहीं की, बल्कि जब जब इमामत करने की जरूरत पड़ी सरकार मिल्लत को
तो आलिमों को इमामत करने के लिए आगे बढ़ाया। हुजूर मुजाहिद मिल्लत का जब बेसाल हुआ, सारे लोग चाह रहे थे कि सरकार मिल्लत नमाज जनाजा पढ़ाए, लेकिन सरकार मिल्लत ने उस वक्त के एक मुफ्ती को एक आलिम से इमामत करवाया सरकार मुजाहिद मिल्लत के जनाजे की। तो ये बात साबित हो गई कि सरकार आलिमों की तौहीन नहीं, आलिमों को इज्जत देते थे, आलिमों को अपने सामने इज्जत से बैठाते थे, लेकिन फिर भी उन आलिमों ने सरकार मिल्लत को न छोड़ा। फिर भी उन आलिमों ने सरकार मिल्लत को न छोड़ा। 55 मुफ्तियों का फतवा लगवा कर घर घर में नफरत पैदा कर दिया। बाप इधर है तो बेटा इधर है, चचा इधर है तो भतीजा इधर है, मामू इधर है तो भगना इधर है। एक हंगामा बर्पा हो गया, लोग दो हिस्सों में बंट गए, एक आलिमों की तरफ चले गए, एक सरकार मिल्लत की तरफ चले गए। सरकार मिल्लत खामोश हो गए, लोग गालियां देते रहे खामोश रहे, लोग फतवा बांटते रहे घर घर घूमकर, सरकार मिल्लत खामोश रहे। सरकार मिल्लत के खिलाफ किताब छप गई, सरकार मिल्लत खामोश रहे। सरकार मिल्लत के खिलाफ लोग घर घर जाकर नफरत फैलाते थे, उनके पास मत जाओ फतवा लगा हुआ है, उनके पास मत जाओ शरीयत का हुक्म है, उनसे मिलना तुम नहीं सकते हो। तो घर घर जाकर लोगों ने नफरत फैलाया, लेकिन सरकार मिल्लत को पता था, सरकार मिल्लत को पता था कि हम हक पर हैं और हक हमेशा सच्चों के साथ होता है। सरकार को मालूम था कि 1 लाख भी आलिम हम पर फतवा लगा देगा तो वो फतवा ही सिर्फ लगा देगा, लेकिन नसीम अख्तर को हिला नहीं सकता, इसलिए कि नसीम अख्तर कभी शरीयत से हटा नहीं है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, औलादे गौसुल आजम। अरे भद्रक के लोगों, अगर इतना ही शौक है घर घर घूमने का, थोड़ा सा साउंड कम करो। भद्रक के लोगों, अगर इतना ही शौक है घर घर घूमने का, तो हर घर में कादरी भाई के नसीमियों के घर में जाओ और कहो कि भैया अगर नमाज नहीं पढ़ते हो तो नमाज पढ़ो, अगर नमाज नहीं पढ़ते हो तो नमाज पढ़ो। तुम्हारा पीर जिस खानदान से है, उस खानदान के जद्दियाला एक ऐशा के वजू से क्या बात है, फजर की नमाज 40 साल तक अदा करते रहे हैं। अगर यही घर घर घूम कर तुम अगर तबलीग करो, अपने नसीबी भाइयों को, अपने पीर भाइयों को नमाज पढ़ने की तलकीन करो, तो अल्लाह भी राजी हो जाएगा और तुम्हारे पीर भी राजी हो जाएंगे, वो सहाबा भी राजी हो जाएंगे। अगर तुम्हारा कोई पीर भाई रमजान के मुकद्दस महीने में रोजा न रखता है, तो घर घर घूम कर उसे हाथ जोड़ जोड़ कर कहो कि रमजान का रोजा रखो। तुम अगर रमजान का रोजा रखोगे तो तुम्हारा पीर भी खुश हो जाएगा, तुम्हारा रब भी खुश हो जाएगा, गौसे आजम भी खुश हो जाएंगे। इसको कहते हैं तबलीग, इसको कहते हैं मेहनत सवारत हो गई। यानी आपने अगर किसी को कहा नमाज पढ़ने के लिए, अगर वो नमाजी बन गया और वो नमाज पढ़ने लगा, तो नमाज वो पढ़ रहा है, सवाब आपको भी मिल रहा है, इसलिए कि आपके कहने से वो नमाजी बन गया। अगर रोजा नहीं रखता था और अगर रोजा रखने लगा, तो वो रोजा रखने का सवाब उसको मिल रहा है, और आपकी वजह कर वो रोजा रख रहा है तो आपको भी सवाब मिल रहा है। ये थोड़ी सी बात थी जो कहना जरूरी था कि लोग ये ना समझे कि शेर का बच्चा शेर नहीं होता है, शेर का बच्चा शेर ही होता है। हम इमाम हुसैन की औलाद हैं, हम इमाम हुसैन की औलाद हैं, मरना भी जानते, कटना भी जानते, शहीद होना भी जानते, लेकिन झुकना नहीं जानते। अगर आप गलत करोगे तो हम बोलने से बाज भी नहीं आएंगे, चाहे आप हमको सड़क पर मारो या गली में मारो। इमाम हुसैन यजीदियों के खिलाफ खड़े हो गए कि तुम अगर शरीयत के खिलाफ बोलेगा तो हम अपनी गर्दन तो कटवा लेंगे, लेकिन तुम्हारे सामने गर्दन झुकाएंगे नहीं। क्या बात है। सुनो, रिश्ता दो तरह का होता है। मुश्ताक अवर साहब, आप जिस जलसे में अनाउंसर होते हैं, हमें खुशी होती है कम से कम एक आदमी तो सुनने वाला है, बाकी कोई सुने या ना सुने। रिश्ता दो तरह से होता है। एक रिश्ता वो होता है जो नफरत हो जाने के बाद, दुश्मनी हो जाने के बाद, झगड़ा हो जाने के बाद खत्म हो जाता है। एक रिश्ता वो होता है कि नफरत हो जाने के बाद, झगड़ा हो जाने के बाद, दुश्मनी हो जाने के बाद खत्म हो जाता है। जैसे मियां बीवी का रिश्ता, मियां बीवी में झगड़ा हो गया, मियां ने तलाक दे दिया, दोनों रिश्ता खत्म हो गया।
अब न वो औरत आपकी बीवी रही न आप उसके शौहर रहे, ये रिश्ता खत्म हो गया। साला बहनोई का रिश्ता, साला बहनोई का रिश्ता, अगर किसी के बहन को किसी ने तलाक दे दिया तो ना वो आपका बहनोई रहा ना आप उसके साला रहे। पीर मुरीद का रिश्ता, पीर मुरीद का रिश्ता, अगर मुरीद पीर के हुक्म पर न चले, पीर ने कहा नमाज पढ़ो, मुरीद नमाज नहीं पढ़ता, पीर ने कहा रोजा रखो, मुरीद रोजा नहीं रखता है, पीर ने कहा सच बोलो, मुरीद सच नहीं बोलता है, पीर ने कहा फितना मत फैलाओ, मुरीद नहीं मानता है, पीर ने कहा नफरतों ना फैलाओ, मुरीद नहीं मानता है, तो पीर ने कह दिया कि हमने तुमको मुरीद से खारिज किया, तो पीर मुरीद का रिश्ता भी खत्म हो जाता है। और कभी कभी ऐसा भी होता है कि पीर मुरीद को खारिज करता है, कभी कभी मुरीद भी पीर को खारिज कर देता है। मुरीद को ऐसा लगा कि हमारे पीर शरीयत से हट गए, वो बोल देता है कि नहीं हम अब इनको पीर तस्लीम नहीं करेंगे, और आपके निगाहों के सामने हजारों ऐसा वाकया हुआ, तो ये रिश्ता भी खत्म हो जाता है। और आगे आइए, नबी और उम्मती का रिश्ता, नबी और उम्मती का रिश्ता ये भी खत्म हो जाता है। जैसे मिसाल के तौर पर अभी आप वसीम रिजवी को देखो, वसीम रिजवी उसने कह दिया कि कुरान मुकद्दस के अंदर 28 आयतें ऐसी हैं जो झगड़ा कराती हैं, और ये अल्लाह की तरफ से ये 28 आयतें नहीं आई हैं, इसको हजरत अबू बकर सिद्दीक ने डाल दिया, वो इस्लाम से खारिज हो गया, अब ना वो मुसलमान रहा और ना मेरे रसूल उसके लिए नबी रहे, वो मेरे नबी की शान में गुस्ताखी कर रहा है, तो उम्मती और नबी का भी रिश्ता खत्म हो जाता है। बात समझ में आ रही है? अब देखो ये वो रिश्ता है जो थोड़ी सी भी नफरत हो जाती है तो खत्म हो जाता है, झगड़ा हो जाता है तो खत्म हो जाता है, लेकिन एक वो रिश्ता है जो झगड़ा होने के बाद भी बाकी रहता है, एक वो रिश्ता है जो नफरतें होने के बाद भी बाकी रहता है, एक वो रिश्ता है जो दुश्मनी होने के बाद भी बाकी रहता है, जैसे बाप और बेटे का रिश्ता। क्या बात है, वाह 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 वाह, बाप बेटा में बरसों से झगड़ा है, बाप बेटा में बरसों से झगड़ा है, बाप बेटा को देखना नहीं चाहता है, बेटा बाप को देखना नहीं चाहता है, बाप बेटे की तरफ नजर उठाकर नहीं देखता है, बेटा बाप को कभी सलाम नहीं करता है, लेकिन फिर भी ये रिश्ता कायम रहता है। दुनिया अगर जब बोलेगी तो ये बोलेगी ये फला का बेटा है, और दुनिया जब बोलेगी तो ये बोलेगी ये फला का बाप है, ये रिश्ता नफरत के बाद भी, ये रिश्ता दुश्मनी के बाद भी कायम रहता है, इसको कोई काट नहीं सकता। चचा भतीजा का रिश्ता, बरसों से चचा से मुलाकात नहीं है, बरसों से भतीजा से मुलाकात नहीं है, चचा भतीजे का दुश्मन है, भतीजा चचा का दुश्मन है, लेकिन फिर भी दुनिया बोलेगी ये फला का भतीजा है, दुनिया बोलेगी ये फला का चचा है, ये रिश्ता भी खत्म नहीं होता। तो इसी तरह से जो खून का रिश्ता है, इसको आप शॉर्ट में समझ लो, जो खून का रिश्ता है वो दुश्मनी के बाद भी खत्म नहीं होता, जो खून का रिश्ता है वो दुश्मनी के बाद भी खत्म नहीं होता है, चाहे दादा पोता का रिश्ता हो, बाप बेटा का रिश्ता हो, चचा भतीजा का रिश्ता हो, जिसके अंदर खानदानी खून होगा नफरत के बाद भी वो रिश्ता खत्म नहीं होता। कोई अगर खत्म करना चाहे तो थोड़ी देर के लिए तो खत्म कर देगा, लेकिन शरीयत की नजर में वो रिश्ता खत्म नहीं होता। आज हम और आप गौसे आजम की महफिल में बैठे हुए, गौसे आजम के लंगर में हम और आप बैठे हुए हैं। एक साहब ने मुझसे सवाल किया कि आप घर घर जाकर फातिया करते हैं? हाँ बिल्कुल करते हैं। कब से कर रहे हैं? हम कहा जब से भद्रक के लोगों ने मुझे पहचाना है या उड़ीसा के लोगों ने मुझसे मुझको पहचाना, तब से कर रहे हैं। बोले सरकार के हयात से कर रहे हैं, उनके विसाल से कर रहे हैं। हम कहा उनके हयात से कर रहे हैं। फर्क यह है कि उनके हयात में 20 घर करते थे, उनके विसाल के बाद 2000 घर में कर रहे हैं। सुभान अल्लाह। तो उसने सवाल किया कि सरकार भी करते थे? हम कहा हाँ सरकार भी करते थे। तो कहा कि सरकार क्यों करते थे? सरकार मिल्लत अपने जमाने में जिस उम्र में आज हम दौड़ रहे हैं, इसी उम्र में सरकार भी दौड़ रही थी।
मेरी भी 44 साल उम्र है, उनकी भी 44-45 साल की जब उम्र थी तो इसी तरह दौड़ भाग कर रहे थे। फर्क यह है कि आज हमको रास्ता बना बनाया मिल रहा है, उनको रास्ता बना बनाया नहीं मिला था। चलने वाला रास्ता भी वो खुद बनाते थे, और ये जो लोग इंसानों के दिलों के भी रास्ता वो खुद बनाते थे। हमें तो बना बनाया रास्ता मिला, चलने वाला रास्ता भी बना बनाया मिला, और जिसके घर जा रहे हैं उसका दिल भी बना बनाया मिला। लेकिन सरकार जिसके घर में जाते थे उसका दिल बना हुआ नहीं था, वो गौसे आजम को जानता नहीं था, वो गौसे आजम को पहचानता नहीं था कि गौसे आजम है कौन, गौसे आजम किसका नाम है। ये सरकारें मिल्लत बिगड़े हुए रास्ते से भी चल कर गए और बिगड़े हुए लोगों के पास जाकर गौसे आजम की मोहब्बत और उनके पैगाम को पहुँचाया। तो लोगों ने कहा, सवाल किया कि सरकार जाते थे क्यों, बालेसर जाते थे, बालेसर में मौलाना नहीं थे फातिया करने वाले, हम कहा थे। सोरों जाते थे तो सोरों में मस्जिद के इमाम साहब लोग नहीं थे ग्यारहवीं का फातिया करने के लिए, हम कहा थे। बालेसर में गली गली जाते थे, बालेसर में गली गली जाते थे तो क्या यहाँ मस्जिद के इमाम फातिया करने नहीं जानते थे क्या, हम कहा जानते थे। जहां जहां सरकारें मिल्लत फातिया करने के लिए जाते थे वहां वहां आलिम मौजूद थे, वहां मस्जिद के इमाम मौजूद थे, वहां मदरसा के मुदर्रिस मौजूद थे। तो फिर उसने कहा, तो फिर सरकार चाहते क्यों थे, लोग वहां के इमाम से फातिया करा लेते, लोग वहां के मुदर्रिस से फातिया करा लेते, फिर लोग वहां के पढ़े लिखे लोगों से फातिया करा लेते। तो मैंने कहा यही तो समझने की जरूरत है, अगर इसको इंसान समझ जाएगा तो हमेशा हमेशा फातिया कराएगा अपने घर में बुला बुला कर। बोला कि क्या समझना, हमका सुनो, सरकारें मिल्लत फातिया करने नहीं जाते थे। क्या बात, सरकारें मिल्लत फातिया करने नहीं जाते थे, फातिया तो एक बहाना था जी, फातिया तो एक बहाना था। सरकारें मिल्लत अपने गरीब मुरीदों के घर में जाकर गौसे आजम की निगाह करम पड़वाना चाहते थे। अल्लाह या रसूल अल मदद अल मदद जिंदाबाद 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 सरकार मिल्लत सरकार मिल्लत सरकार मिल्लत सारे मिल्लत अल्लाह। फातिया तो एक बहाना था, असल में सरकार ये चाहते थे कि बहुत सारा गरीब मुरीद हम तक नहीं पहुंच पाता है, बहुत सारा मेरा गरीब मुरीद हमसे सालों साल मुलाकात कर नहीं पाता है, वो हमारे मस्जिद तक नहीं आ पाता, वो हम तक नहीं आ पाता। तो हम ये चाहते हैं कि अपने गरीब मुरीद के घर चले जाए ताकि मेरे वो कदम बोसी भी कर ले और सरकारे गौसे आजम का फैजान भी उस घर पर हासिल हो जाए। जिस घर में गौसे आजम का बेटा जाएगा वहाँ गौसे आजम की निगाह जाएगी और घर में गौसे आजम का फैजान बरसेगा। तो सरकारें मिल्लत फातिया करने नहीं जाते थे, अपने मुरीदों के घर में गौसे आजम का फैजान पहुंचाने के लिए जाते थे। क्या बात, अब इसको आप और आसानी से समझ लो, आपका एक छोटा बच्चा 2.5-3 साल का, आप छत के ऊपर हो, छत में रेलिंग नहीं लगी हुई है, छत थोड़ी लंबी चौड़ी है, आप चेयर पर बैठे हो, बच्चा आपका खेल रहा है, बच्चा आपका खेल रहा है, लेकिन आप कोई भी काम कर रहे हो लेकिन आपकी निगाह आपके बच्चे पर है, निगाह आपके बच्चे पर है। क्यों? कि कहीं बच्चा कोर से जाकर गिर ना जाए, कहीं बच्चा कोर पर ना चला जाए। आप जब बाजार निकलते हो, मेला में निकलते हो, तो आप मेला के अंदर सारी चीज आप खरीद रहे हो लेकिन आपके बच्चे का हाथ आपके हाथ में होता है। क्यों? कि बच्चा भूला ना जाए, बच्चा गायब ना हो जाए। सड़कों पर अगर आप होते हो तो आप बच्चे के ऊपर निगाह पूरी रखते हो, सामान खरीद रहे हो सड़क पर, सड़क पर का जो काम है कर रहे हो लेकिन बच्चे पर निगाह है कि सामने से कोई गाड़ी ना जाए। तो जब आप अपने बच्चे का इतना ख्याल रखते हो कि जहाँ जहाँ बच्चा जा रहा है वहाँ वहाँ तुम्हारी निगाह जा रही है, गौसे आजम का लाडला सरकारे मिल्लत जहाँ जहाँ जाएंगे गौसे आजम की निगाह नहीं जाएगी। जिंदाबाद जिंदाबाद नारे नबी नारे।
और मैं सरकार मिल्लत के जमाने से जाता था, उनसे इजाजत लेकर जाता था। सरकार मिल्लत का एक बहुत पुराना ड्राइवर दिल्लू भाई, अभी उनका बच्चा होगा मोहल्ले में, आप जाकर पूछोगे कि दिल्लू भाई सरकार के जमाने में आबिद कादरी को लेकर तुम्हारे घर आते थे कि नहीं आते थे, जाकर गवाही ले लोगे, पूछ लोगे। हो सकता है लोग कहें कि झूठ बोल रहे हैं, सरकार के जमाने में कहां जाते थे, मैं गवाही दे रहा हूं कि जाकर पूछोगे कि दिल्लू भाई जो सरकार के परमानेंट ड्राइवर थे सरकार के हयात में, जब हम जब जाने लगे तो वो हमको लेकर कहीं भी जाते थे तो उनके घर 11वीं शरीफ में हम जाकर फातिहा करते थे। तो हम भी इसीलिए जाते हैं, फातिहा करने के लिए नहीं जाते, हम ये चाहते हैं कि सरकारे मिल्लत ने अपने मुरीदों के दिल में जो गौसे आजम की मोहब्बत को भरा है, हम आपके घर तक जाकर उस मोहब्बत को दबा कर रखे, कोई निकाल ना सके। ये मोहब्बत नस्लन नस्लन बादे नस्लन आपके दिल में गौसे आजम की कायम रहे, इसलिए कि गौसे आजम की मोहब्बत निकालने वालों की कमी नहीं है, हजारों जमात ऐसी है जो आपके दिलों से गौसे आजम की मोहब्बत को निकाल कर किसी और की मोहब्बत को आपके सीने में भरना चाहती है। लेकिन मैं आपके घरों तक इसलिए जा रहा हूँ और तकरीरों में गौसे आजम की शान इसलिए बयान करता हूँ कि सरकार मिल्लत ने इतनी मेहनत करके आपको गौसे आजम तक पहुँचाया है, आप जब तक जिंदा रहो गौसे आजम के दामन को थाम कर रखो, और जब इस दुनिया से जाने लगो तो अपने बच्चे को भी गौसे आजम का दामन पकड़ा कर जाओ, ताकि मरने के बाद बाप बेटा एक ही जन्म में रहो। अब अगर भद्रक के लोग कह दे कि 11वीं में पूरे भद्रक में आप फातिहा कर दीजिए, मुझसे होने की बात नहीं है, ये सरकार मिल्लत की करामत थी, ये सरकार मिल्लत की करामत थी। न जाने कितने हजार घरों में जाया करते थे एक दिन में, आबिद कादरी के अंदर में इतनी हिम्मत है, इतनी ताकत है, 200 घर जाते जाते लगता है कि कलेजा फटने लगा, लेकिन जिस खानदान में हम पैदा हुए हैं ये खानदान तबलीग करने के लिए पैदा हुआ है, जिस खानदान में हम पैदा हुए ये खानदान कुरान की इशात और कुरान की तालीम पहुंचाने के लिए पैदा हुआ है, हम जिस खानदान में पैदा हुए हैं ये मोहब्बत बांटने के लिए पैदा हुआ है, जब तक जिस्म के अंदर रूह रहेगी मोहब्बत हम बांटते रहेंगे, नफरतों को दूर करते रहेंगे। मेरे दोस्तों, जब मक्के वालों ने मेरे रसूल पे इतना जुल्म किया, इतना जुल्म किया, चूंकि तादाद कम थी, गालियां देने वालों की तादाद ज्यादा थी, पत्थर मारने वालों की तादाद ज्यादा थी, तो इतना मेरे आका पर जुल्म होता था और मेरे आका सब्र करते थे। एक दिन रब्बे कायनात को रहम आ गया, देखा मेरे रसूल पर मक्के वाले बड़ा जुल्म कर रहे, रास्ते में कांटा बिछा दे रहे, रास्ते में पत्थर मार रहे हैं, राह चलते नौजवान गालियां बक रहा है, जिस रास्ते से गुजर रहे औरतें छत पर से कचरा डाल दे रही है, रब को चला लाया अका जिब्रील जाओ मेरे महबूब के पास और जाकर कहो मेरे महबूब से कि आप हाथ उठा दीजिए, आप हाथ उठा दीजिए इस कौम के लिए, जो कौम आपको पत्थर मार रही है आप उस कौम के लिए हाथ उठा दीजिए, जो नौजवान आपको पत्थर मार रहे हैं आप उन लोगों के लिए हाथ उठा दीजिए, जो आपकी गर्दन में रस्सियां बांधकर आपको घसीट रहे हैं आप उन लोगों के लिए हाथ उठा दीजिए, जो आपके रास्ते में कांटा बिछा रहे हैं आप उन लोगों के लिए हाथ उठा दीजिए, जो छत के ऊपर से आप पर कचरा फेंक रही है आप उठा दीजिए उनके लिए, बद्दुआ कर दीजिए, आपका रब आपसे वादा करता है कि हम उस कौम को ऐसा पिस देंगे जैसा गेहूं चक्की में पिस जाता है, पूरी गेहूं हम तबाह कर देंगे, कांटा बिछाने वाले को हम निस्तो नाबूद कर देंगे, कूड़ा करकट फेंकने वाले को हम निस्तो नाबूद कर देंगे, कोड़ा चलाने वाले को हम निस्तो नाबूद कर देंगे, ऐ जिब्रील जाओ मेरे महबूब से कहो कि सिर्फ वो हाथ उठाकर बद्दुआ कर दे। जिब्रील आए, या रसूल अल्लाह आप हाथ उठाकर बद्दुआ कर दीजिए, मेरे आका ने कहा किसके लिए, कहा अपनी इस उम्मत के लिए, अपने मक्के वालों के लिए, अपने पड़ोसियों के लिए, क्या करना है बद्दुआ, आपका रब कह रहा है कि जो पत्थर मारते हैं उनके लिए हाथ उठा दीजिए वो निस्तो नाबूद हो जाएगा, जो कंकरी मारता है आप हाथ उठा दीजिए तबाहो बर्बाद हो जाएगा, जो नौजवान आप पर पत्थर फेंकता है आप हाथ उठा दीजिए तबाहो बर्बाद हो जाएगा, मेरे आका ने हाथ उठाया,
क्या बात सुभान अल्लाह। हाथ उठाया जिब्रील के कहने पर कि रब का फरमान है तो मेरे आका देखो क्या कर रहा है। क्या बात अल्लाह परवरदिगार आलम जो लोग हमसे दुश्मनी रखते हैं उनको मेरा दोस्त बना दो। परवरदिगार आलम जो लोग हमें गालियां देते हैं उनको हमसे मोहब्बत करने वाला बना दो। परवरदिगार आलम जो लोग मेरे रास्ते में कांटा बिछाते हैं परवरदिगार आलम उनका मेरा जो है हमदर्द बना दे, उससे मोहब्बत करने वाला बना दे। परवरदिगार आलम जो औरतें हम पर कूड़ा करकट फेंकती है परवरदिगार आलम उन्हें मुशर्रफ इस्लाम बना दे, उनको इस्लाम में दाखिल कर दे। आखिर में मेरे आका ने कहा कि परवरदिगार आलम अगर इन लोगों के किस्मत में इस्लाम कबूल करना ना लिखा हो तो इनके बाल बच्चों के किस्मत में इस्लाम कबूल करना अपने दस्त मुबारक को फेर दिया। अपने दस्त मुबारक को चेहरे पर फेर लिया। जिब्रील खड़े खड़े देख रहे कहा या रसूल अल्लाह आप तो हाथ उठाया था बद्दुआ देने के लिए, आप तो इनको दुआएं दे गए, आप तो हाथ उठाया था इनको नस्त नाबूद करने के लिए, आप तो इनको पनाह दे दिया, आप तो इनको बचा लिया। तो मेरे हका ने कहा मैं रहमतुल लिल आलमीन हूं। जिब्रील मैं रहमतुल लिल आलमीन हूं, मैं अपनी जबान से किसी को तकलीफ देना नहीं चाहता। मुझे मालूम है कि आज ये पत्थर फेंकने वाले कल हमसे मोहब्बत करने लगेंगे। मुझे मालूम है आज मुझे गालियां देने वाले कल मुझसे मोहब्बत करने लगेंगे। मुझे मालूम है मेरे रास्तों में कांटा बिछाने वाले लोग हमसे मोहब्बत करने लगेंगे। मुझे मालूम है कि नौजवान जो रस्सियां बांध कर मुझे जानवरों की तरह घसीट रहे हैं कल ये मेरे कदमों को चूमेंगे, मेरे कदमों के नीचे बैठेंगे। मुझे पता है मैंने रब से कह दिया कि रब अगर इनके किस्मत में ना लिखा हो तो इनके बाल बच्चों के किस्मत में लिखते वो इस्लाम को बोलते। ये तो तारीख है, इसको बताने की क्या जरूरत है? लेकिन बताने की जरूरत इसलिए पड़ती है कि हर आदमी तारीख पढ़ता नहीं है। जब रसूल को लोगों ने गालियां दिया तो सरकार मिल्लत को भी यही लोगों ने किया था। सरकार मिल्लत जिस वक्त भद्रक की सरजमीन पर आए थे इनके मानने वाले जो लाखों की तादाद में थे क्या सरकार मिल्लत जिस वक्त भद्रक की सरजमीन पर आए सरकार मिल्लत का एक मुरीद नहीं था भद्रक में। अब मैं अपने से नहीं बोल रहा हूँ, सरकार मिल्लत की जबान मुबारक से सुनी हुई बात में कह रहा हूँ। सरकार मिल्लत जब भद्रक आए तो उनका एक पीर भाई जो मस्जिद के बगल में जर्दा का काम करते थे मोहम्मद इसहाक साहब मेरे सरकार के वो पीर भाई और मेरे दादा के मुरीद वहीं ठहरे। और ठहरने के बाद वो जो मस्जिद आज चमक रही है ये मस्जिद काई और गंदगी से भरी हुई थी। लोग उस मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए नहीं जाते थे। सरकार उस मस्जिद में गए, चंद लोगों को बुलाया, चंद लोगों के साथ मिलकर अंदरूनी हिस्से को खुद से साफ किया। क्या बात, खुद से साफ किया क्योंकि उस वक्त कोई जानने वाला नहीं था, उस वक्त कोई पहचान नहीं रहा था किसको बुलाएंगे, जिसको बुलाएंगे वो आएगा कि नहीं आएगा। तो अपने पीर भाइयों के साथ उस मस्जिद को साफ किया और नमाज वहां सरकार मिल्लत ने शुरू किया। मस्जिद तो थी लेकिन नमाजी नहीं थे, मस्जिद तो थी लेकिन अजान नहीं होती थी। सरकार मिल्लत ने सबसे पहले अल्लाह के घर को आबाद कर दिया। जब अल्लाह के घर को आबाद कर दिया तो रब राजी हो गया, कहा नसीम अख्तर कादरी अब इस भद्रक के अंदर किसी पीर का डंका नहीं बजेगा, सिर्फ तुम्हारा ही डंका बजेगा। इसलिए कि तुमने मेरे घर को साफ किया है, इसलिए कि तुमने मेरे घर को आबाद किया है। और तुम्हारे जरिए से गौसे आजम की मोहब्बत, गौसे आजम का पैगाम मेरे इन बंदों तक जाएगा और लोग तुम्हारा ही नारा हमेशा हमेशा लगाते रहेंगे इसलिए कि तुमने मेरे घर को साफ किया, मेरे घर में तुम रहे हो। तो मेरे दोस्तों साजिशें तो सरकार मिल्लत के जमाने में भी चली थी, घर घर जाकर नफरतें फैलाया जाता था सरकार के खिलाफ उस जमाने में भी। इमाम हुसैन के खिलाफ भी साजिशें चली, मौला अली के खिलाफ भी साजिशें चली। अरे तारीख पढ़ो, हजरत अली को हजरत अली के मानने वालों ने मारा, हजरत अली को हजरत अली के साथ रहने वाले लोगों ने तलवार से काटा, हजरत इमाम हसन को हजरत इमाम हसन के साथ रहने वाले लोगों ने जहर दिया, हजरत इमाम हुसैन को माँ बाल बच्चों के साथ करबला के अंदर अगर शहीद किया है तो उनके अपने लोगों ने शहीद किया है। तो ये खानदान तो शुरू से शहीद होते आया है, गालियां सुनते आया है, मार खाते आया है। तो डरने की क्या जरूरत है जब हमें पता है कि मेरे आबाओ अजदाद इस काम में मारे गए,
लेकिन उन्होंने इस मिशन को छोड़ा नहीं, तो जो भी इस खानदान में पैदा होगा वो कभी डरेगा नहीं और इस मिशन को आगे बढ़ाता चला जाएगा। सुलह हुदैबिया एक सुलह है जो एक जंग होने वाली थी। मक्का के लोगों ने पाबंदी लगा दिया मेरे रसूल पर कि आप नहीं आ सकते मक्का के अंदर, मक्का के अंदर आप नहीं आ सकते, आप उमरा करने नहीं आ सकते, हज करने नहीं आ सकते। तो मेरे रसूल ने चंद सहाबा को तैयार किया कि चलो मक्का पर चढ़ाई करते हैं, मक्का पर चढ़ाई करते हैं। कब तक हम लोग रुके रहेंगे, उमरा नहीं करेंगे, हज नहीं करेंगे, फैसला ही कर लेते हैं, चाहे तो मारे जाएंगे चाहे मार कर हम लोग काबतुल्ला पर कब्जा कर लेंगे। पूरी फौज को लेकर मक्का के सरहद पर आ गए और मक्के वालों को मालूम हो गया कि मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला पूरी फौज को लेकर अपने साथियों को लेकर काबतुल्ला पर मक्के पर हमला करने वाले हैं, काबतुल्ला में उमरा करने के लिए आ गए। मक्के वाले भी रेडी हो गए, लड़ लेते हैं, फरिया लेते हैं। लेकिन मक्के में कुछ लोग पढ़े लिखे थे, उन लोगों ने कहा कि ऐसा करते हैं, एक आदमी को भेजते हैं मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला के पास और दिखवाते हैं उनके पास कितना हथियार है, कितने फौज उनके पास है, क्या हम लोग जीत सकते हैं या हम लोग हार जाएंगे। तो उरवा नाम का एक शख्स को भेजा जासूसी करने के लिए, जिसको जासूस कहते हैं। आजकल बहुत सारे लोग जासूसी करने के लिए हो, बहुत सारे लोग मेरे पास भी आते हैं जासूसी करने के लिए कि माइक पर तो नहीं बोलते सरकार के खिलाफ, अगर माइक के कभी बोल दे तो उसको रिकॉर्डिंग कर लो। तो कुछ जासूस मेरे साथ भी रहते हैं, उनको पैसा देकर भेजा जाता है। तो मेरे साथ रहो, अरे हमसे बड़ा गधा कौन होगा जो अपने खानदान की बुराई करे, हमसे बड़ा पागल कौन होगा जो अपने ही खानदान के खिलाफ आवाज उठाए। हम पागल थोड़ी है, अरे मोहब्बत किया है तो दिल से किया है, क्या बात, दिखाने की क्या जरूरत है। चाहे तुम जासूस भेजो या राजदूत भेजो, जो माइक पर बोलेगे वही माइक से हट कर बोलेगे। तो जासूस आया तो देखा कि सहाबा बैठे हुए, तो सबसे पहले उरवा आया तो हजरत अबू बकर सिद्दीक के पास गया और कहा, अबू बकर सिद्दीक तुम लोग लड़ने के लिए आए हो, ये मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला जो है ये भाग जाएंगे, तुम लोगों को छोड़कर ये भाग जाएंगे, तुम लोगों की जान चली जाएगी, तुम लोग कट जाओगे मर जाओगे, ये भाग जाएंगे। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने कहा, ऐसा हो नहीं सकता, ये मेरे नबी है, ये मेरे रसूल है, ये मेरे पैगंबर है, ये भाग नहीं सकते, और अगर चले भी जाएंगे तो अबू बकर लड़ने के लिए तैयार है, इसलिए कि मेरे रसूल है, हुक्म की हमको तामील करना है, इनके हुक्म की हमें तामील करना है। और वह समझ गया कि ये लोग मानने वाले नहीं है। इतने में आजान हो गई, जब आजान हुई तो एक सहाबी रसूल एक बधना में पानी लेकर आए मेरे आका के पास वजू कराने के लिए। मेरे आका वजू कर रहे हैं और जितने सहाबा हैं सब वो वजू के पानी को अपने हाथ में छान रहे हैं और छान छान कर पी जा रहे हैं। मेरे आका जब लुआबे दहन फेंक रहे हैं, धूप मुबारक को जब फेंक रहे हैं, तो सहाबा उसको अपने हाथों पे छान कर अपने चेहरे पर मल ले रहे हैं। मेरे आका जब नाक से निकाल रहे हैं, तो सहाबा अपने हाथ पर छान कर अपने सीने और चेहरे पर मल रहे हैं। और जो लोग पानी पी चुके और किसी को पानी नसीब नहीं हुआ, तो कुछ सहाबा और किसी सहाबी का जो हाथ गीला है उस पर अपना हाथ मलकर अपने चेहरे पर मल रहे। और जो आया था जासूस बनकर वो सारा मंजर देख रहा था कि ये लोग अपने नबी से इतनी मोहब्बत करते हैं कि वजू का पानी भी जमीन पर गिरने नहीं दे रहे, मुंह से थूक निकल रहा है तो उसको भी नहीं गिरने दे रहे, नाक से जो गंदगी निकल रही है उसको भी नहीं पीछे गिरने दे रहे, हम अपने चेहरे पर मल रहे। और वह वापस मक्का गया और मक्का जाने के बाद उसने कहा कि सुनो, बेहतर यह है कि तुम लोग जंग मत लड़ो, तुम लोग जंग मत लड़ो, हार जाओगे। मैं नजाशी की बादशाह के दरबार में गया हूँ, मैं रोमन और पर्शियन बादशाह के दरबार में गया हूँ और बहुत सारे बादशाहों के दरबार में गया हूँ, लेकिन किसी वजीर को अपने बादशाह से इतनी मोहब्बत करते हुए नहीं देखा जितनी मोहब्बत मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला से लोगों को हमने करते देखा। किसी बादशाह के वजीर को मैंने नहीं देखा कि बादशाह हाथ धोए तो उसका हाथ धोया हुआ पानी पी ले, मैंने किसी बादशाह के वजीर को नहीं देखा कि वो थूक फेंके तो उसका वजीर अपने चेहरे पर मल ले, मैंने किसी बादशाह को नहीं देखा कि वो अपने नाक की गंदगी फेंके तो कोई वजीर अपने चेहरे पर फेर दे। मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला को हम देख कर आ रहे हैं कि वो
जीत नहीं पाओगे। अब वहां से दो आदमी आया कि हम लोग सुलह के लिए तैयार हैं। तो मेरे आका ने कहा सुलह कर लेते। तीन शर्त पर सुलह हुई, तीन शर्त पर। पहली शर्त यह थी कि मक्का से कोई मुसलमान भागकर मदीना आएगा तो उसको लौटा देना होगा, उसको वापस मक्का भेज देना होगा। दूसरी शर्त यह थी कि जो लोग मदीना में हैं और वो मक्का भागकर चले जाएंगे तो वो वापस नहीं होगा। मेरे आका ने उसको भी कबूल कर लिया। और तीसरी शर्त यह थी कि अभी जो आप उमरा करने के लिए आए हैं इस बार आप उमरा ना करें, अगले साल आकर आप उमरा कर लेंगे। मेरे आका ने उसको भी तस्लीम कर लिया। हजरत उमर ने कहा या रसूल अल्लाह, हम लोग झुक कर समझौता कर रहे हैं, हम लोग डर कर समझौता कर रहे हैं। मेरे आका ने कहा उमर ऐसा नहीं है, ये मसलहत है। आज हम जो समझौता कर रहे हैं आज के बाद से हमारी हर जंग में हमारी फतह होगी और हर जंग हम जीतेंगे। क्या बात। मेरे आका ने समझौता कर लिया। समझौता करने के बाद मदीना वापस आ गए और दूसरे साल से जो काफिर और मक्का के लोग जो मुसलमानों पर बैंड लगाए हुए थे कि ये हज नहीं कर सकते, उमरा नहीं कर सकते, उस सुलह के बाद आजाद हो गए कि जब चाहो आके काबतुल्लाह का तवाफ कर लो, जब चाहो आकर उमरा कर लो। मेरे दोस्तों बात निकलेगी तो बहुत आगे तक जाएगी, चूंकि मेरे पास भी उतना टाइम नहीं है। बस गौसे आजम की बारगाह में हम लोग हैं और बैठे तो ये गौसे आजम की करामत सुनिए। गौसे आजम की शान तो उलमा के जमाने आप हजरात सुना ही होगा और इन शोरा के जबान से भी जो अशार के जरिए आपने गौसे आजम की शान सुना होगा। अब गौसे आजम की एक करामत सुना। किसी ने हजरत खिजर अलैहिस्सलाम से पूछा कि गौसे आजम की शान क्या है, गौसे आजम की शान क्या है, जरा बताओ कितना उनका मकाम बुलंद है। हजरत खिजर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि मैं एक जंगल से जा रहा था, एक जंगल से जा रहा था, कोई आबादी नहीं थी, रात के वक्त जा रहा था, फजर के अजान से कुछ पहले रास्ते से मैं गुजर रहा था तो देखा कि पहाड़ के दामन में एक शख्स कंबल ओढ़कर सोया हुआ है और एक शख्स कुछ दूर हटकर वो भी कंबल ओढ़कर सोया हुआ है और आसमान से एक नूर उसके चेहरे के ऊपर पड़ रहा है। हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि वो जो नूर पड़ रहा था वो ऐसा लग रहा था कि आसमान की तरफ से, रब की तरफ से वो नूर उसके चेहरे पर पड़ रहा है। हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने सोचा कि इस शख्स को उठाकर देखते ये है कौन, गए और उसके बाद उनके चेहरे से कंबल हटाया और कहा कि उठो उठो, फजर की अजान होने वाली है, नमाज पढ़ लो। वो शख्स हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम को देखा और कहा कि अभी नमाज में टाइम बचा हुआ है, हम अल्लाह से बातें कर रहे हैं, हम थोड़ी देर के बाद नमाज पढ़ लेंगे। क्या बात। हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम को वो शख्स जवाब दिया, फिर अपने चेहरे को ढक लिया दोबारा। फिर हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने उसके ऊपर से कंबल हटाया और कहा नमाज का वक्त हो गया, उठो। उसने यही जवाब दिया, अभी मैं रब से बात कर रहा हूँ, बाद में नमाज पढ़ूंगा। तीसरी बार फिर हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने चेहरे से कंबल हटाया और कहा उठो, नमाज का वक्त हो गया है। वो शख्स ने कहा रब से बात कर रहे हैं, थोड़ी देर में नमाज पढ़ लेंगे। हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम को जलाल आ गया, गुस्सा आ गया और उन्होंने कहा कि सुनो, अगर तुम लोग सोए रहोगे तो फजर का वक्त करीब हो गया है, अब रास्ता चलने वाले लोग इस रास्ता से आना जाना शुरू करेंगे, जैसे ही लोग रास्ते पर आएंगे हम तुम्हारी पहचान करा देंगे, हम दुनिया वालों को बता देंगे कि ये अल्लाह के वली है, ये अल्लाह के भेजे हुए वली है, और दुनिया वाले तुम्हारे पीछे पड़ जाएंगे, तुम्हारा फिर अल्लाह से बात करने का वक्त भी नहीं मिलेगा, लोग तुम्हारे पीछे पड़ जाएंगे, अपना दुख सुनाएंगे, अपनी परेशानी सुनाएंगे, कोई दुआ मांगेगा, कोई तावीज मांगेगा, कोई पानी थूकवाएगा, तुम परेशान परेशान हो जाओगे, इसलिए उठ जाओ। जब हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने धमकी दिया कि हम पहचान करवा दोगे दुनिया के सामने कि तुम अल्लाह के वली हो, तो वो शख्स खड़ा हो गया और उसने कहा सुनो, अगर दुनिया वालों के सामने मेरी पहचान करा दोगे कि मैं अल्लाह का वली हूँ और दुनिया मेरे पीछे पड़ जाएगी तो उसी दुनिया वाले के उसको मैं तुम्हारी पहचान करा दूंगा कि हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम है, अगर दुनिया से हम ना बच सकेंगे तो तुम भी नहीं बच पाओगे।
अगर लोग मेरे पीछे भागेंगे तो लोग तुम्हारे पीछे भी भागेंगे। हजरत खिजर अली सलाम ने कहा, इस जंगल में पहाड़ के दामन में तुम लोग क्या कर रहे हो, यहाँ तो कोई आबादी नहीं है, यहाँ पर तो कोई घर नहीं है। तो उस शख्स ने कहा कि हम लोग दो आदमी यहाँ पर आए हैं गौसे आजम के हुक्म पर, हम लोग दो आदमी गौसे आजम के हुक्म पर आए हैं, गौसे आजम का हुक्म हम लोगों को मिला, हम अलग मुल्क में थे और वो जो बगल में जो सोए हुआ है बंदा वो अलग मुल्क में था, मेरे पास गौसे आजम का हुक्म आया कि फला पहाड़ के दामन में एक अब्दाल का इंतकाल हो गया है, एक अब्दाल का इंतकाल हो गया है, तुम लोग वहाँ पहुँचो और पहुँच कर उस अब्दाल के जनाजे की नमाज पढ़ो और उसको दफन कर कर अपनी अपनी जगह पर वापस हो जाओ। गौसे आजम का हुक्म मिला तो हम लोग यहाँ आ गए, उस अब्दाल की नमाज जनाजा पढ़ कर उसको दफन कर दिया, लेकिन शाम हो गई तो हम लोगों ने यहीं पर रात गुजारने का फैसला कर लिया, हम लोग यहाँ रात में इसीलिए गुजार रहे हैं, सुबह उठकर हम लोग चले जाएंगे। तो हजरत खिज्र अली सलाम ने लोगों को बताया कि गौसे आजम की शान देखो, उनका मकाम देखो, कि उनके कदमों के जो नीचे, उनके कदमों के नीचे जो वली है वो रब से बात कर रहा है, जो उनके कदमों के नीचे वली है वो रब से बात कर रहा है। तो गौसे आजम से देखो, उनकी शान देखो कि वो रब से किस तरह बात करते होंगे, और उनका मकाम वलायत देखो कि वो उनका मकाम कहाँ होगा। जब ये वली रब से बात कर रहा है तो गौसे आजम की शान हम क्या बयान कर सकते हैं। आप उस गौसे आजम के मानने वाले हो, आप उस गौसे आजम के चाहने वाले हो, आप उस गौसे आजम के मानने वाले हो, आज सरकारे मिल्लत से मोहब्बत करने वाले हो, सरकारे मिल्लत से खूब मोहब्बत करो, जितना दिल चाहे मोहब्बत करो। आप इस सरकारे मिल्लत से इसलिए नहीं मोहब्बत कर रहे हो उनका नाम नसीम अख्तर कादरी है, आप सरकारे मिल्लत से इसलिए नहीं मोहब्बत कर रहे हो कि बिहार से आए हैं, आप सरकारे मिल्लत से इसलिए नहीं मोहब्बत कर रहे हो कि लंबे थे, गंदुमी रंग था, खूबसूरत थे, हसीन थे, बाएखलाक थे, मोहब्बत करने वाले थे, सबके साथ एक ही तरह से पेश आते थे, इसलिए आप उनसे नहीं मोहब्बत करते हो। आप सरकारे मिल्लत से सिर्फ इसलिए मोहब्बत करते हो कि वो औलादे गौसे आजम है, आप सरकारे मिल्लत से इसलिए मोहब्बत करते हो कि वो औलादे अली है, आप सरकारे मिल्लत से इसलिए मोहब्बत करते हो वो फातिमा जहरा के लाल है, लाडले है, वो इमाम हुसैन के जिगर के पारा है, इसलिए आप उनसे मोहब्बत करते हो। वरना इस हिंदुस्तान के अंदर तो ऐसे ऐसे वली आपको नजर आएंगे जो चेहरे से भी खूबसूरत होंगे, लिबास से भी खूबसूरत होंगे, इल्म में भी ज्यादा होंगे, लेकिन हम उनसे मोहब्बत नहीं करते। क्यों? इसलिए कि वो औलादे गौसे आजम नहीं है, इसलिए कि वो औलादे अली नहीं है, इसलिए कि वो औलादे रसूल नहीं है। हम औलादे गौस से इसलिए मोहब्बत करते हैं कि सिर्फ गौस का एक ही झंडा है, जहाँ सबको घूमकर वहीं आना है। क्या बात है, सुभान अल्लाह, सबको वहीं आना है। और ये भी सुन लो, अगर बांटना चाहते हो ना, अगर बांटना चाहते हो, अगर बांटना चाहते हो नसीमियों को, अगर बांटना चाहते हो और अमझरी को बांटना चाहते हो कि अमझरी अलग हो जाए, नसीमी अलग हो जाए, तो बांट लो, सब नसीमी अलग हो जाओ और सब अमझरी अलग हो जाओ। अब फैसला तुम करो कि सर हमारे पीर सरकारे मिल्लत किस खेमे में होंगे, किस झंडे की तरफ सरकारे मिल्लत तुम्हारे पीर होंगे। सरकारे मिल्लत नसीमी नहीं है, पता है ना, पता है कि नहीं, सरकारे मिल्लत नसीमी नहीं है। तो जब सब नसीमी एक तरफ हो जाओगे तो सरकारे मिल्लत किधर जाएंगे? सरकारे मिल्लत रज़ाकी है, सैयद शाह अब्दुल रज़ाक कादरी के मुरीद हैं, आप नसीम अख्तर कादरी के मुरीद हो तो नाम के बाद नसीमी लगाते हो, और सरकारे मिल्लत सैयद शाह अब्दुल रज़ाक कादरी के मुरीद हैं तो वो रज़ाकी लगाते हैं, तो नसीमी एक तरफ और रज़ाकी एक तरफ, और जो रज़ाकी है वो अंझरी है, तो मालूम हुआ कि तुम्हारा पीर भी अंझरी खेमे में चला गया, तुम अलग हो गए, तुम्हें पता नहीं है शिजरा, अना तुमको नसबनामा पता है शिजरा, अगर समझ जाओगे तो कभी आबिद कादरी को बुरा नहीं कहोगे, इसलिए कि तुम्हारे सामने आबिद कादरी नहीं बैठा हुआ, तुम्हारे पीर का, तुम्हारे पीर के पोता बैठा हुआ है। क्या बात, तुम्हारे पीर का पोता बैठा हुआ है, जिनसे तुम्हारे पीर मुरीद है सैयद शाह अब्दुल रज़ाक कादरी, वो मेरे दादा हैं, मैं उनका पोता हूँ। अगर हमको सिर्फ आबिद कादरी की निगाह से देखोगे तो आबिद कादरी नजर आएंगे, और अगर ये देखोगे
कि ये सामने बैठा हुआ छोटे सरकार के पीर का बेटा है, तो जलालुद्दीन आबिद कादिर तुम्हारे पीर का बेटा नजर आएगा। क्या बात, छोटे सरकार जिनसे मुरीद है ना, छोटे सरकार जिनसे मुरीद है, वो मेरे बाप है, मैं उनका बेटा हूँ। और यही नसबनामा मैं जब जोड़ाता हूँ, मैं पहले नहीं बताता था किसी को, मैं खाली चुप रहता था कि लोग मुझे पहचाने कि मैं कौन हूँ। लेकिन लोग जब आवाज उठाने लगे और लोगों को जब बहकाने लगे, तो मैं बताना शुरू कर दिया कि तुम किसके खिलाफ बोल रहे हो, पहले सोचो मैं कौन हूँ। सैयद शाह पतुल जब्बार कादरी मेरे सरकार के नाना है, वो किनसे मुरीद है, मेरे परदादा से मुरीद है। क्या बात, सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह, यानी सरकार मिल्लत मेरे दादा से मुरीद, सैयद शाह पतुल जब्बार कादरी मेरे परदादा से मुरीद, सैयद शाह वसीम अख्तर कादरी मेरे बाप से मुरीद। अलग कर सकते हो हम तो अलग, सरकार से अलग कर सकते हो, हम अपने बाप के झंडे में होंगे बेटा बनकर, और सर छोटे सरकार मेरे बाप के झंडे में होंगे मुरीद बनकर। भाई का भी रिश्ता, छोटे सरकार बड़े सरकार दोनों भाई है, लेकिन दोनों का झंडा अलग होगा, दोनों का खेमा अलग होगा। बड़े सरकार एक सीढ़ी ऊपर होंगे, वो मेरे दादा के झंडे में होंगे, छोटे सरकार एक सीढ़ी नीचे होंगे, वो मेरे बाबा के झंडे में होंगे। सैयद शाह पतुल जब्बार कादरी बड़े सरकार से भी एक सीढ़ी ऊपर होंगे, वो मेरे परदादा के झंडे में होंगे। अब अपना बताओ कि तुम्हारा झंडा कहाँ होगा, आना तो अंजली पड़ेगा, आना तो मेरे बाप के झंडे के नीचे होगा, आना तो मेरे दादा के झंडे के नीचे होगा, आना तो मेरे परदादा के झंडे के नीचे आना होगा। अब जितनी मेरी बुराई करना है करो, कल मैदान महशर में सरकारें मिले तुम्हें लात मार के ना भगाए, तो मेरा नाम जमालुद्दीन आबिद कादरी नहीं है। सरकार भगा देंगे, ऐसा मोहब्बत करने वाला मेरा मुरीद न चाहिए जो मेरे पीर की औलाद की तस्लील करे, मेरे पीर की औलाद की तादीर न करे। क्या बात, मुरीद अपने पीर को नहीं बख्शवाएगा, मुरीद अपने पीर को नहीं बख्शवाएगा, पीर अपने मुरीद को बख्शवाएगा। तुम मुरीद हो, तुम सरकारे मिल्लत की सिफारिश नहीं कर सकते, तुम सरकारे मिल्लत की सिफारिश नहीं कर सकते, तुम सरकारे मिल्लत अपने झंडे में नहीं ला सकते। सरकारे मिल्लत की सिफारिश सैयद शाह अब्दुल रज्जाक कादरी करेंगे, सरकारे मिल्लत की सिफारिश सरकार सैयद शाह अब्दुल रज्जाक कादरी करेंगे, सरकारे मिल्लत अपने झंडे के अंदर लेकर सैयद शाह अब्दुल रज्जाक कादरी लेकर जाएंगे। आप नहीं जाओगे, आप सरकारे मिल्लत के झंडे में जाओगे, आप सरकारे मिल्लत के साथ जाओगे, आप सरकारे मिल्लत के खेमे में रहोगे। है कोई भद्रक के अंदर कोई भी एक आदमी है, मैं चैलेंज करके जा रहा हूँ कि लिखवा के दिखला दो कि आबिद कादरी के वालिद से छोटे सरकार मुरीद नहीं थे। कोई भी है भद्रक के अंदर जो लिख के दे दे कि आबिद कादरी के दादा से सरकार मुरीद नहीं थे। है भी कोई भद्रक के अंदर जो लिख के दे दे कि सैयद शाह पतुल जब्बार कादरी आबिद कादरी के पर दादा से मुरीद नहीं थे। अगर लिखवा के ला दोगे उस दिन से घर घर खातिया करना छोड़ छोड़। बोलने के लिए तो इतना कुछ है, क्या बहुत कुछ बोल सकते हैं, लेकिन हम बोलने हम चाहते हैं कि आप सरकार के मुरीद हैं, हम सरकार के गुलाम हैं, हम सरकार के खानदान से, हम सरकार की शान बयान करना चाहते हैं। निकलो निकलो देहातों में, देखो किस तरह से नसीमियों को फोड़ा जा रहा है, कोई अपने तरफ खींच रहा है, कोई अपने तरफ खींच रहा है, कोई अपने तरफ खींच रहा है। आज 10 साल सुलह कार इलाके में जा रहा हूँ, जहाँ जहाँ जा रहा हूँ तो कम से कम उतने लोग नसीमी बनकर वो कायम है, वो सब कहाँ रहे हैं, वो सब सरकारें मिल्लत के आस्ताने पर आ रहे हैं, वो सब सरकारें मिल्लत के आस्ताने पर आ रहे हैं। आज जो लोग बदल रहे हैं, पीरों की कमी नहीं है उड़ीसा में, ये उलमा मुझे माफ करें, सरकारें मिल्लत से ये मोहब्बत करते होंगे, लेकिन तुम्हारी मस्जिदों के इमाम जो है ना, जिनके पीछे तुम नमाज पढ़ रहे हो, वो सरकार मिल्लत से मोहब्बत नहीं करते। चाहे वो सोरो के इमाम हो, बालेसर के इमाम हो, बस्ता के इमाम हो, रुखसा के इमाम हो, जालेसर के इमाम हो, कहीं के इमाम हो, सुनो जो इमाम और मुक्तदी हमेशा मुलाकात होती है, 5 वक्त आप इमाम से मुलाकात करते हो, वो धीरे धीरे आपके पीर भाई को गुमराह कर देता है, और आपका पीर भाई आपके पीर के झंडे से निकलकर किसी दूसरे झंडे में चला जाता है। हमसे मोहब्बत करने वाला किसी दूसरे झंडे में नहीं जाएगा, वो
सरकार मिल्लत ही के झंडे में रहेगा। इसलिए कि मैं किसी को नहीं कहता हूँ कि आओ मुझसे मुरीद हो जाओ, मैं कहता हूँ कि सरकार मिल्लत के मुरीद हो तो सरकार मिल्लत के आस्थाने पर 365 दिन अगर ताकत है तो जाओ। इसलिए उनसे जब जुड़े रहोगे, उनसे जब जुड़े रहोगे तो तुम्हारी आखिरत भी सुधर जाएगी और दुनिया भी सुधर जाएगी। सरकार मिल्लत इतनी मेहनत की है, इस इलाके पर गौसे आजम की मोहब्बत आपके दिलों के अंदर भर दिया, शरीयत का पूरा पूरा आपके पीर ख्याल रखते थे, पूरा पूरा ख्याल रखते थे। अगर शरीयत का आपके पीर ख्याल न रखते तो विसाल से पहले न कहते कि मेरे मजार पर कपड़े की चादर मत चढ़ाना, आज नहीं मेरे आस्थाने पर गुम्बद मत बनाना। लोगों ने पूछा क्यों, कहा मेरे पीर के आस्थाने पर गुम्बद नहीं बना हुआ। अकीदत देखो पीर की, कहा कि नहीं मेरे पीर के आस्थाने पर गुम्बद नहीं है, इसलिए मेरे आस्थाने पर भी गुम्बद मत बनवाना, कपड़े की चादर मत चढ़ाना, फूल चढ़ा देना। शरीयत में हुक्म है कि कपड़े की एक चादर चढ़ा। आपने लोगों को यह दर्श दे दिया, कयामत तक लोगों को बता दिया कि तुम जो गुमराह करते हो, लोगों को बताते हो कि सरकार मिल्लत शरीयत से हट के थे, सरकार मिल्लत को ये सबक देकर चलेगा कि देखो मेरे मजार पर न गुम्बद है न मेरे मजार पर कपड़े की चादर। शरीयत का एहतराम हम करते हैं, हमने कभी उलमा को बुरा नहीं कहा। अगर उलमा को बुरा करते तो हमेशा आलिमों को आगे सरकार मिल्लत नहीं रखते। जी आप उनके मानने वाले हो, आप उनसे मोहब्बत करने वाले हो, आंखों पर से पर्दा हटाओ और देखो कि सरकार मिल्लत की रहनुमाई कौन कर सकता है, सरकार मिल्लत के मिशन को आगे कौन बढ़ा रहा है। हम सबको मिलकर सरकार मिल्लत के मिशन को आगे बढ़ाना चाहिए और ये कोशिश करनी चाहिए कि आप देखिए आपके दिल के अंदर जो मोहब्बत है सरकार मिल्लत की वो 100% है, 100% है, लेकिन आपका जो बच्चा भी 8-10 साल का है उसके दिल के अंदर 100% मोहब्बत नहीं होगी, नहीं होगी, क्योंकि आपने सरकार को देखा है, आपने सरकार को देखा है, आपने सरकार को सुना है, आपने सरकार को उठते बैठते हुए देखा है, तो 100% उनसे मोहब्बत करते हैं। लेकिन आप ही के घर में आपका बच्चा 100% मोहब्बत नहीं करेगा, इसलिए कि वो देखा नहीं सरकार को। जो सहाबा ने रसूल को देखा तो अपनी गर्दन कटवाने के लिए तैयार है, और आज हम उनके उम्मती रसूल को नहीं देखा तो कुरान पर लोग आग लगा दे रहे हैं, लेकिन हम कहा, हम जाग रहे हैं नहीं जाग रहे, हमारी मस्जिदों में आग लगा दी जा रही है, मुसलमान गर्दन कटा रहा है नहीं कटा रहा है, क्यों? इसलिए कि हमने रसूल को देखा नहीं है। वो सहाबा ने रसूल को देखा तो अपनी गर्दन को कटा दिया, अली ने अपनी गर्दन को कटवा दिया, हुसैन ने अपनी गर्दन को कटवा दिया, हसन ने जहर पी कर भी अपने आप को इस दुनिया से रुखसत हो गए, रसूल को देखा। तो मेरे दोस्तों आप देखो कि आपके पीर के मिशन को आगे कौन बढ़ा रहा है, जो भी बढ़ा रहा है चाहे कसे बाशे कोई हो, किसी इलाके का हो, किसी मोहल्ले से हो, किसी बरादरी से हो, आप उसका साथ दो ताकि आपके पीर का जो दबदबा इस इलाके में बना हुआ है, सिर्फ भद्रक में नहीं पूरे इलाके में आपके पीर का डंका जो बज रहा है वो बजता रहे, आपके पीर के खानकाह में लोग आते रहे। गुमराही फैलाने वालों का कभी साथ मत दो, वरना आपस में टूट कर दूसरे फायदा उठा कर ले जाएंगे। आज त्रिपुरा में क्या हुआ, त्रिपुरा में क्या हुआ, 100 आदमी थे, 4 जमात में बटे हुए थे, वहां के लोगों को मालूम हो गया कि ये मुसलमान तो 100 है लेकिन 4 हिस्सों में बटा हुआ, पहले 25 को काटा, 75 हंसता रहा, 75 खुशियां मनाता रहा, चलो ये तो उस जमात वाला कट गया अच्छा हुआ, जब 25 कट गया तो फिर 25 को काटा तो 50 हंस रहा था चलो ये भी गया, और जब 25 और काटा, जब 25 को और काटा तो वो 25 भी डरने लगा, क्यों? इसलिए कि जब 50 काटा था तो हंस रहा था, अब ये 25 जो कट रहा है तो इसलिए डर रहा है अब हमारी बारी आएगी, अब हमारी बारी आएगी। तो मुसलमानों आज इस तारीख में देखो कि आज तुम पर जो हुकूमत मुसल्लत है वो तुमको तबाह बर्बाद करने के चक्कर में है, वो तुमको निस्तो नाबूद करने के फिराक में है कि कहां मौका मिले कि मुसलमान को मुसलमान से लड़ाकर एक को तबाह कर दिया जाए, एक को बर्बाद कर दिया जाए। हमें तो उस पर निगाह रखनी चाहिए कि दुश्मनों को मौका न मिले कि हम पर तलवार चलाए, हमारी मस्जिदों में आग लगाए, हमारे कुरान की जो है वो तजलील करे। तो आपस ही में जब लड़ोगे तो क्या अपने इस्लाम, अपने कुरान, अपनी मस्जिद में तुम हिफाजत करोगे? आज इस बात की जरूरत
मत है कि आप आपस में इत्तेहाद कायम करो। छोटी छोटी बातों पर अगर आप लड़ रहे हो तो मिल जाओ। छोटी छोटी बातों पर अगर मुसलमान मुसलमान बातचीत बंद किए हुए तो आप मिल जाओ, झुक जाओ। अगर बड़े हो तो कोई बात नहीं, छोटा नहीं झुक रहा कोई बात नहीं, तुम बड़े हो तो झुक जाओ, उससे माफी मांगकर आपस में मिल जाओ। कल दुश्मन को ये ना पता चले कि ये चचा भतीजा है लेकिन इनमें झगड़ा नहीं। मेरे रसूल गौसे आजम सैयदना पाक बड़े सरकार का ये मिशन था कि लड़ते को मिला देते थे, नफरत फैलाने के लिए नहीं आते, मोहब्बत बांटने के लिए आते थे। आप उनके मुरीद हैं, सरकार मिल्लत ने आपके जिम्मा ये जिम्मेदारी देकर गई है कि अगर आपके मोहल्ले में कोई लड़ रहा है कोशिश करो मिला दे, घर घर में अगर झगड़ा है तो मिला दे, अगर मोहल्ले मोहल्ले में झगड़ा है तो आपस में मिला दो ताकि एकता में एकता, इत्तेहाद में ताकत है। बारगाह खुदाबंदी में यही दुआ, अल्लाह तबारक तआला हमें और आप अपनी बंदगी में साबित कदम रखे। बेचारा एक घर में फातिया रह गया, इंतजार करता होगा, हम आ गए इस आपके यहाँ प्रोग्राम में 12 बज गया। फिर इंशाल्लाह कभी जिंदगी रही तो फिर मुलाकात होगी और फिर बात होगी। बस यही दुआ है कि आप अपने सीनों में गौसे आजम की सच्ची पक्की मोहब्बत को बसा कर रखो, खानदान मुस्तफ़ा की मोहब्बत को बसा कर रखो, यही आखिरत की जमानत है। गौसे आजम के औलादों की मोहब्बत को सीने में बसा कर रखो, यही आखिरत की जमानत है। अगर इस चीज को तुमने बचा कर रखा तो कल गौसे आजम से उम्मीद रखो कि वो तुम्हारी सिफारिश कर देंगे। अगर इस मोहब्बत को निकाल दिया तो फिर इस उम्मीद को भी निकाल दो कि गौसे आजम तुम्हारी तरफ नजर उठाकर भी देखेंगे नहीं। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। क्या हुआ, क्या हुआ?